নজর রাখবো পরবর্তী সংবাদে পূর্ব ত্রিপুরা লোকসভা আসনে চূড়ান্ত নির্বাচনী প্রস্তুতি নিয়ে ইতিমধ্যেই দক্ষিণ ত্রিপুরা জেলা শাসকের সাংবাদিক সম্মেলন এবং যেখানে বলা যায় যেহেতু ২৬ এপ্রিল দ্বিতীয় দফার ভোট এবং এই ক্ষেত্রে ১৯ এপ্রিল প্রথম দফার নির্বাচন শেষ হয়ে দ্বিতীয় দফার পূর্ব আসনে ভোট গ্রহণ প্রক্রিয়া আগামী ২৬ এপ্রিল শুক্রবার তবে পূর্ব ত্রিপুরা আসনে দক্ষিণ জেলার অন্তর্গত বিশ্বমুখ জোলাইবাড়ি মনু সাবরুম এবং এই চারটি বিধানসভা কেন্দ্রে প্রশাসনিক ভাবে কি ধরনের প্রস্তুতি নেওয়া হচ্ছে কতজন ভোটার কতটা পোলিং স্টেশন সহ নির্বাচন সংক্রান্ত বিভিন্ন চূড়ান্ত প্রস্তুতি নিয়ে আজ দুপুরে বিলোনিয়া সার্কিট হাউসে এক সাংবাদিক সম্মেলনের মধ্য দিয়ে বিস্তৃত আলোচনা করেন দক্ষিণ ত্রিপুরা জেলা শাসক ডক্টর সিদ্ধার্থ শিব জয়সওয়াল গোটা বিষয় সম্পর্কে কি তুলে ধরলেন তিনি শুনব বিস্তারিত जिसमें सेवन रूरल सेवन अर्बन एरियाज में है और वन हंड्रेड सिक्सटी रूरल एरियाज में है तो टोटल वन सिक्सटी नाइन पोलिंग स्टेशन लोकेशन है ये फैक्ट्स एंड फिगर्स मैं आप सभी लोगों को लीफलेट के माध्यम से दे दूंगा uh, जितने भी पोलिंग स्टेशन लोकेशंस हैं उसमें माइक्रो ऑब्जर्वर की तैनाती होगी और जितने भी पोलिंग स्टेशन हैं, ऑल 226 पोलिंग स्टेशन विल बी कवर्ड बाय वेबकास्टिंग और जैसा कि आपने देखा फर्स्ट फेज में इलेक्शन से पहले पावर का कुछ समस्या था इंटरनेट का समस्या था ऐसा यदि अगर कुछ ऐसा होता है लास्ट मोमेंट में तो हमारी ऑफलाइन रिकॉर्डिंग रहेगी वहां पर और इन वेबकास्टिंग के माध्यम से भी जो भी कंप्लेन आ रहा था हमारे पास हम लोग कंट्रोल रूम में उसको वेबकास्टिंग के माध्यम से भी वेरीफाई कर रहे थे कि पोलिंग स्टेशन में कोई समस्या ना हो दूसरा जो थर्ड नंबर की बात है उसमें यह है कि सभी पोलिंग स्टेशन लोकेशन में सीएपीएफ की तैनाती रहेगी और सेक्टर्स में जो सिविल सेक्टर्स हैं पुलिस सेक्टर ऑफिसर्स हैं वो लोग अपने आ, सेक्टर्स में अपने जो है जिम्मेदारी के अनुसार काम करेंगे इसके अलावा सीएपीएफ टीएसआर और त्रिपुरा पुलिस के जो क्यूआरटीज हैं वो उसमें आ, एरिया डोमिनेशन करेंगे आ, पोल छब्बीस तारीख को है सेवेंटी टू आवर्स ऑलरेडी शुरू हो गया है और आज शाम के पांच बजे के बाद लास्ट के जो फोर्टी एट आवर्स के जो मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट है उसको फॉलो करना करने के लिए भी आ, हम लोग पूरी तरीके से तैयार हैं और उसके लिए जस्ट अभी कुछ दिन पह, कुछ देर पहले हमने पोलिटिकल पार्टी से भी रिक्वेस्ट किया है कि वो लास्ट फोर्टी आवर्स के जो साइलेंस पीरियड होता है उसको ऑब्जर्व करें किसी भी प्रकार के किसी आउटसाइडर को जो है डिस्ट्रिक्ट में रहने की अनुमति नहीं है अलस एन एंटिल उसके पास कोई वैलिड रीजन हो एफएसटी नाका पॉइंट्स जहां पे चुनाव खत्म हो गए वहां पे भी एफएसटी है और नाका पॉइंट्स भी वहां पर हैं, और वहां पर हम लोग सख्ती से देख रहे हैं कि कोई इंडिविजुअल बाहर से ना आए उसके अलावा पचास हजार से ज्यादा कैश ले जाने पे उसकी उसकी इंक्वायरी होगी और यदि प्रॉपर सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट्स नहीं है तो उसको सीज कर लिया जाएगा ये भी मैं आप लोगों के माध्यम से लोगों को बताना चाहता हूं सेक्शन 144 सीआरपीसी का ऑर्डर दिया जा चुका है जो कि कुछ ही समय में लागू हो जाएगा और उसके अनुसार जो भी इस प्रकार की गैदरिंग है विथ वेपन्स विदाउट वेपन्स मोर देन फाइव इज नॉट अलाउड टिल द कंक्लूजन ऑफ द पोल इंटरनल सिक्योरिटी के साथ साथ जो बॉर्डर सिक्योरिटी है उसको भी लेकर मैंने एसपी साहब ने जो बीएसएफ के कमांडेंट्स हैं कंपनी कमांडर्स हैं उनके साथ আপনারা শুনলেন ওনার বক্তব্য এবং এক্ষেত্রে আগামীকাল সকাল থেকে সমস্ত ভোট গ্রহণ কেন্দ্রের উদ্দেশ্যে ভোটদান সামগ্রী নিয়ে রওনা দেবে ভোট এবং সেই বিষয়ে চূড়ান্ত প্রস্তুতি সম্পূর্ণ এবং সুস্থ এবং শান্তিপূর্ণ অবাধ নির্বাচনী প্রশাসনের একমাত্র লক্ষ্য প্রত্যেক ভোট কেন্দ্রে ভোটারদের নির্দিষ্ট পোলিং স্টেশন নির্ধারণ করার লক্ষ্যে আজকের এই বৈঠক বলে খবর রয়েছে ছোট একটি বিজ্ঞাপন বিরতি সঙ্গে থাকুন